الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعلنا للمتقين إماما صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما پڑھیے صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله کوئی بھی محروم نہ رہے سب پڑھو الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين پرتوے شبیر ہیں سرکار زین اللہ پرتوے شبیر ہیں سرکار زین العابدین نور چشمے حیدر کرار کرار زین العابدین صابروں کی زیب و زینت کاملوں میں منفرد اولیاء دہر کے سردار زین العابدین اولیاء دہر کے سردار زین العابدین مصطفیٰ کی وفاطمة
بار زین العابدین پرتوے شبیر سرکار زین العابدین آپ کے خطبے میں کیا تاثیر تھی سب رو پڑے آپ کے خطبے میں کیا تاثیر تھی سب رو پڑے ہل گیا تھا شام کا دربار زین العابدین ہل گیا تھا شام کا دربار زین العابدین اللہ کریم جل جلالہ دی بے شمار حمد و ثنا حضور نبی رحمت شفیع معظم تاجدار انبیاء کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ بے کسپنا دے اندر حدیہ عقیدت و محبت پیش کرنے تو بعد معزز و محترم حاضرین و سامعین ماہ محرم الحرام دا آخری دن آخری جمعہ ہے اج تری محرم الحرام ہے اور ساڈا عنوان سلسلہ وار جاری و ساری ہے اللہ کریم جل جلالہ ساڈی اس کاوش نو قبول فرمائے واقعہ کربلا تو بعد دے حالات او بھی جاری نے اور انہاں دے زمن دے اندر کچھ ہور موضوعات بھی بیان کیتے جاندے ہیں ماہ محرم الحرام دے اندر حضرت امام زین العابدین سرکار دی شہادت دے دن نے اختبار مختلف روایات نے 12 محرم الحرام 18 اور 25 تین طرح دی روایات نے کہ 94 ہجری دے اندر محرم دے مہینے 12 نو یا 18 نو یا 25 نو آپ دا یوم شہادت ہے تو آپ دے حوالے نال بھی کچھ کلام کریں گے تاکہ آپ دی شخصیت اور آپ دی ذات دے متعلق بھی سانو کچھ آگاہی حاصل ہو جائے اور نال نال عقیدہ امامت اس دے بارے بھی بات کریں گے سنی اور شیعہزم دے اندر فرق ہے بنیادی ایک عقیدہ ہے انہاں دا یہ عقیدہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو بعد قیامت تک صرف 12 ائمہ ہونے نے صرف وہی امام نے اس تو علاوہ امام کوئی نہیں اور انہاں دا یہ حق ہے کہ انہاں نو حکمرانی کرن دتی جاوے آل تشیع انہاں دا یہ نظریہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو بعد 12 ایسے آئمہ نے امام نے جنہاں نو حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے
ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੰਝ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਇਹ ਅਲ ਤਸ਼ੱਯੂ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਦਰੁਸਤ ਨਹੀਂ ਔਰ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਤਮਾਮ ਆਇਮਾਂ ਨੂੰ ਦੀਗਰ ਤਮਾਮ ਅੰਬੀਆਏ ਕਿਰਾਮ ਅਲੈਹਿਮ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਸੁੰਨੀ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਜਦਕਿ ਅਹਲੇ ਤਸ਼ੱਯੂ ਆਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾਹ ਸੁਮਾ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾਹ ਨਬੀਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਆਲਾ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਇਮਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹ ਗੁਮਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਸੂਲੇ ਕਾਫੀ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਵਕਤ ਹੀ ਮੌਤ ਦਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਹਰ ਸ਼ੈ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਟਰੋਲ ਵਿੱਚ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਇਮਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਮਾਮਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਐਸੇ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਾਨੋ ਸੁਨਤ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਤਵਾਜ਼ੀ ਔਰ ਮੁਖਾਲਿਫ ਨੇ ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਮਾਮ ਬਾਰਾਂ ਹੀ ਨੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਨਜ਼ਰੀਆ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਹੈ ਮੈਨੇ ਸੂਰਾ ਅਲ ਫੁਰਕਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਨੰਬਰ 74 ਦਾ ਕੁਛ ਹਿੱਸਾ ਤਿਲਾਵਤ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਇਹ ਦੁਆ ਮੰਗਿਆ ਕਰੋ ਵਜਅਲਨਾ ਲਿਲ ਮੁਤਕੀਨਾ ਇਮਾਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਮੁਤਕੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਬਣਾ ਦੇ ਆਦੇ ਨਾ ਇਮਾਮ ਅਲ ਮੁਤਕੀਨਾ ਤੋ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਸੂਰਾ ਅਲ ਫੁਰਕਾਨ ਪੜ੍ਹੋ ਨਾ ਤੋ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਬੰਦੇ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਰੱਬਨਾ ਹਬਲਨਾ ਮਿਨ ਅਜ਼ਵਾਜਿਨਾ ਵਧੁਰਿਯਾਤਿਨਾ ਕੁਰਤਾ ਅਯੁਨਿਮ ਵਜਅਲਨਾ ਲਿਲਮੁਤਕੀਨਾ ਇਮਾਮਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਔਲਾਦਾਂ ਤੇ ਬੀਵੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਠੰਡਕ ਹੋਣ ਵਜਅਲਨਾ ਲਿਲਮੁਤਕੀਨਾ ਇਮਾਮਾ ਤੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਮੁਤਕੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਬਣਾ ਇਹ ਦੁਆ ਤੇ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਪੰਖੇ ਚਲਾ ਦਿਓ ਸਾਰੇ ਗਰਮੀ ਬਣਦੀ ਤੋ ਇਮਾਮਤ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਬਣਾਈ ਹੈ ਐਸਾ ਅਕੀਦਾ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਸੁਨਨਤ ਤੋਂ ਕਿਤੇ ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿੱਥੇ ਇਮਾਮਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਖਲੀਲੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸਾਰੀ ਔਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਇਮਾਮਤ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਆਹਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਇਕੱਠੀ ਬਿਆਨ ਹੈ ਤੋ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਹ ਕਿਤੇ ਵੀ ਮੁਖਤਸ ਨਹੀਂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਬਾਰਾਂ ਨੇ ਬਾਰਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਤੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣਾ ਇਹ ਨਜ਼ਰੀਆ ਵੀ ਦਰੁਸਤ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਆਹਲੇ ਸੁਨਤ ਦਾ ਸਾਡਾ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਤੋਂ ਇਹੀ ਨਜ਼ਰੀਆ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਮਾਮ ਸਿਰਫ ਬਾਰਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬਾਰਾਂ ਵੀਹ ਇਮਾਮ ਨੇ ਇਮਾਮਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਵੱਡੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਇਮਾਮ ਬਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਇਸ ਨੂੰ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਲਓ ਔਰ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਇਹ ਅਗਾਹੀ ਪੈਦਾ ਕਰੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਾਰਾਂ ਇਮਾਮਾਂ ਦੇ ਵੀ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਉਹ ਵੱਡੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਘਰਾਣੇ ਦਾ ਹਰ ਫਰਦ ਹੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇਮਾਮ ਹੈ ਇਹ ਬਾਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਵੱਡੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਘਰ 'ਚ ਸਰਬਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਬਾਰਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਇਮਾਮ ਇਹ ਦਰੁਸਤ ਨਹੀਂ ਅਕੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਐਸਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਹੁਕਮ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹ ਦੁਆ ਕਰੋ ਫਰਮਾਇਆ ਵਜਅਲਨਾ ਲਿਲਮੁਤਕੀਨਾ ਇਮਾਮਾ ਦੁਆ ਕੀਤਾ ਕਰੋ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਮੁਤਕੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਬਣਾ ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਬਾਰਾਂ ਹੋਣੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਮੁੜ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਇਹ ਹੁਕਮ ਦੇਣਾ ਵੀ ਆ ਦੁਆ ਕਰੋ ਕੁਰਾਨੇ ਕਰੀਮ ਜਿੱਥੇ ਪੜ੍ਹੋਗੇ ਤੋ ਇਮਾਮਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਨਸਰ ਐਸਾ ਕੋਈ ਹੁਕਮ ਆਇਤ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਬਣਾਈ ਹੈ ਨਾ ਇਮਾਮਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਐਸਾ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਸੁਨਨਤ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਸੂਲੇ ਦੀਨ ਚੁਣੇ ਦੀਨ ਦੀ ਅਸਲ ਵੱਡਾ ਫਰਜ਼ ਮਸਲਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੀਏ ਨਾ ਦਲੀਲ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਆਂਦੇ ਜੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 12 ਇਮਾਮ ਹੋਣੇ ਨੇ ਤੋ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿਆ ਫਰਜ਼ ਚੀਜ਼ ਵਾਜਿਬ ਫਰਜ਼ ਔਰ ਵਾਜਿਬ ਨੂੰ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਦਲੀਲ
बल्कि कुरान दी नस्से कती होवे जिदा बिल्कुल माना साफ होवे तां फर्ज बनदा है। तुसी ये कोलू क्यों अकीदा बनांदे हो? और उन्हां दा दूजा ये नजरिया है कि माद अल्लाह सुम्मा माद अल्लाह जेड़े आइमा ने जेड़े इमाम ने उन्हां तो इलावा किसे नू हक ही नहीं कि वह हुकूमत करे। हजरत अबू बकर सिद्दीक के खिलाफ ने, हजरत उमर फारूक के खिलाफ ने, हजरत उस्मान गनी दे या दीगर लोगों के इस को खिलाफ आते ने कि इमामत हुक्मरानी हक इन बारह का। हालांकि चीज भी गलत है। वो खुद ही एक बंदा मुख्तार सकफी उहदा नाम है, मुख्तार सकफी वो बंदा कज़ाब सी। उसने आले बैत दा बदला लैण दा नारा ला के ना खुद हुक्मरान बन गया और बाद च उसने नबी होण दा दावा कर दिता। मुख्तार सकफी वो अपने वक्त च उस हुक्मरानी कीती है ते ए लोग उन्हूं बड़ा प्रोटोकॉल देंदे। बंदा मोढे ते हाथ रख के पुछे वी तुसी ते आंदे हो इन्हां बारां तों इलावा हुक्मरानी जायज़ ही नहीं, ते उन्हूं बड़ा सलाम करदे हो। लिहाजा एक दीन दे मुखालिफ और मुतवाजी इन्हां दी हसीयत है। अकीदा इमामत की है? अकीदा इमामत जो कुरान और सुन्नत तो साबित है। इमाम इमाम दा माना है पेशवा होना। हजरत इब्राहिम खलील अल्लाह नु जदों अल्लाह करीम ने फरमाया ना इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, ए इब्राहिम असा तुहानू लोगां दा इमाम बनाया है, तो उन्हें अर्ज की وَمِن ذُرِّيَّتِي يَا اللَّهُ میری اولاد وچوں بھی، فرمایا ہاں لا ينال عهد الظالمين، جیڑا ظالم نہ ہویا نہ تیری اولاد وچوں، یعنی کافر نہ ہویا مسلمان ہویا نیک ہویا، فرمایا ابراہیم اسی تیری ساری اولاد نو امام بنا دیتا ہے۔ لہذا بارہ دا کوئی فکر نہیں۔ حدیث بیان کردے نے او جی حضرت جابر دی حدیث اچ، میں کہ تسی جابر نو حضرت جابر نو مندے آئے ہو؟ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਆਂਦੇ ਹੋ ਦੀਨ ਸਾਰਾ ਲੈਣਾ ਹੀ ਹੈ ਇਮਾਮ ਆਲੇ ਬੈਤ ਤੋਂ ਹੈ ਹੁਣ ਉੱਤੇ ਭੱਜੇ ਹੋ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਕੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਇਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 12 ਖਲੀਫੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਕੁਰੈਸ਼ ਵਿੱਚੋਂ? ਮਗਰ ਜੀ ਪੂਰੀ ਹਦੀਸ ਪੜੋ। ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾ ਯਜ਼ਾਲੁ ਦੀਨੁ, ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਦੀਨ ਕਈਮਾ ਦੀਨ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਰੂਜ ਤੇ ਰਹੇਗਾ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ 12 ਇਮਾਮ 12 ਖੁਲਾਫਾ ਹੋਣਗੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਦੀਨ ਗਾਲਿਬ ਰਹੇਗਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਆਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਵੀ ਦੀਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗਾਲਿਬ, ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਗਾਲਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਜਾਂ ਤੇ ਪੂਰੀ ਹਦੀਸ ਮੰਨੋ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਬਸ ਫੜ ਤੜ ਕੇ। ਔਰ ਕਦੀ ਵੀ ਅਕੀਦਾ ਇਮਾਮਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਧੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ, ਬਸ ਇਹ ਆਖਣਗੇ ਜੀ ਅਸੀਂ 12 ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ 12 ਨੂੰ। ਮਖਾ ਜੀ ਅਸੀਂ 12 ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ 18 ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਆਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਅਫਰਾਦ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਸਹੀ सही अकीदा ने असि उन्हां सारिआं नूं मन्नण वाले। हाँ अगर कोई अपने आप नूं दायरा इस्लाम तों खारज कर लवे तो वह नहीं इमाम, बाकी इमाम ने। याद रखो असी सिर्फ 12 ते महदूद नहीं, लेकिन जेडे 12 मशहूर आइमा ने यह भी साडे सर दा ताज नहीं, असि इन्हां नूं वड्डे आइमा मंनदे आं। हजरत मौला अली पाक, इमाम हसन पाक, इमाम हुसैन पाक, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, हजरत इमाम मोहम्मद अल बाकर, हजरत इमाम जाफर सादिक, हजरत इमाम मूसा काजिम, हजरत इमाम अली रज़ा, मोहम्मद तकी, अली नकी, हसन अस्करी। और साडा ईमान ते अकीदा है कि कुर्बे कयामत हजरत इमाम हसन दी औलाद तो हजरत इमाम मोहम्मद अल महदी तशरीफ ले आना है। ते जेड़े ए लोग ने ना उन्हां दा ये नजरिया है कि इमाम मोहम्मद अल महदी 280 हिजरी तो, यानी अज तो 1140 साल पहले, वो आदे ने भी इन्निया सदियां सदी तो उत्ते अरसा हो गया है, 1000 साल तो उत्ते 11 सदियां तो ज्यादा अरसा हो गया है। वो बच्चे आए थे वो कुरान लेके ते गार च चले गए ने, ते हुण भी गार च ने, ते मुड़ उन्हां निकलना है। ये फर्क है साडा ते उन्हां दे अकीदे दा। इमाम मोहम्मद अल महदी नूं असीं भी मंनदे आ, पर जो हजूर फरमाया कि उन्हां दी वालिदा दा नाम मेरी वालिदा हजरत आमिना दे नाम ते होवेगा, वालिद दा नाम मेरे वालिद दे नाम ते होवेगा,
तो वह हजरत मुहम्मद अल महदी आना है कयामत के करीब। लेकिन ये लोग समझते हैं कि 1100 साल तो ज्यादा अरसा हो गया है, वो एक गार के अंदर छुपे हुए ने, ते उन्हां नूं बंदे जदों पूरे मिलने ते उन्हां आ जाना। ये लोग नारा मारदे ने अल अजल भी ए या कायम कि ए इमाम जमाना जल्दी आ जाओ जल्दी आ जाओ। ये उन्हां दा नजरिया है जो कि गलत है। मसलन एक बच्चा है और वो आदे ने गार दे अंदर चले गए ते हुण उत्थे मौजूद ने इमाम जमाना उन्हां नूं सद्दे ने, जबकि कुरान और सुन्नत के अंदर ऐसी कोई चीज नहीं मिलती। समझ गए? साडा नजरिया है कि हुजूर अलैहिस्सलाम दी सारी आल बड़ी ही मुअज्जम है, सब दा एहतराम वाजिब है। कुरान और सुन्नत के अंदर इस्लाम और अकीदा सब बयान हो चुके हैं। इन्हां तो तशरीहात यानी इल्म इन्हां कोल मौजूद है, तुसीं शरह करवा सकते हो। लेकिन इस्लाम मुकम्मल है, इस सारे ही साडे सर दा ताज ने। लेकिन उन्हां विचों जिहड़े 12 आइम्मा ने असी उन्हां दे भी मुनकिर नहीं हाँ, असी उन्हां नूं भी बड़े आइम्मा दे अंदर शुमार करदे हां। ये हुण तुहानूं अगर किसी बंदे नूं कोई समझ नहीं आई जो मैं तो बाद भी पूछ सकता है कि अकीदा इमामत असल वह चीज है जिहड़ी साडे और इन्हां दे अंदर डिफरेंस और फर्क करती है। साडा अकीदा इमामत की है हुजूर अलैहिस्सलाम तो बाद आइमा जारी और सारी ने, और उहदे वास्ते सैयद होना भी जरूरी नहीं। अल्लाह सानू भी फरमाया है जिवें कुरान करीम सूरा फुरकान की आयत नंबर 74 के दुआ करो वजअलना लिलमुत्तकीन इमामा, या अल्लाह मैनू भी मुत्तकीन दा इमाम बना, सानू भी बना। तो लिहाजा अगर 12 तक होंदे ते अल्लाह पाक किसी होर नूं इह हुक्म ही ना देना, वाज़े कुरान च आ जाना। तो ऐसी कोई गल नहीं है मन घड़त बातां और चंद चीजा नूं मिला के आपस दे अंदर तो ये तासुर दिता जांदा है, लो जी ये 12 ने 12 नूं जिहड़ा ना मन्ने। तो लिहाजा असीं इन्हां 12 दे भी खादिम आ और दीगर हज़रत इमाम हसन दी औलाद नूं भी असीं इमाम मन्नदे आ। हुण कोई होर बंदा जिवें कोई अपने फन के अंदर माहिर होंदा है यानी हदीस के फन के अंदर, तो असीं उहनूं इमाम बुखारी कह देंगे, इमाम मुस्लिम कह देने, इमाम गजाली कह देने, इमाम अहमद रजा कह देने। तो इमामत पेशवाई दे माने चे, बाकी ये समझना कि इन्हां ते माज़ अल्लाह कोई वही आउंदी है या इस तरह कोई दीन दे अंदर इजाफा या कमी हो सकती है, ऐसा नहीं जायज। तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन आप नूं भी असीं इमाम मंनदे आं, और साडे नजदीक ये तादाद इंज कोई नहीं भी पहले हजरत मौला अली ने, दूजे हजरत इमाम हसन ने, तीजे इमाम हुसैन ने, तो चौथा बल्कि इमाम हसन की औलाद भी इमाम है। हाँ इंज कह सकने हैं कि चौथे बड़े इमाम, बड़े इमाम क्योंकि घर दे सरबराह जुए सन, सज्जादा नशीन जुए सन, उन्हां दे काम नूं लैके अगे चलण वाले सन। तो इस वास्ते साडा नजरिया यह होंदा कि बड़े इमाम हैं, इमाम होर भी ने आले बैत चु, लेकिन उन्हां विचु भी बड़े और आला दर्जे दे। तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन दी शख्सियत होए कि जिहड़ी 38 हिजरी दे अंदर मदीना तो रसूल दे अंदर आप दा मिलाद होया, विलादत हुई। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन नु 2 साल तो कुछ अरसा ज्यादा दी रफाकत हुजूर सैयदुना व मौलाना मौला कायनात मौला अली पाक दी नसीब हुई। अपने दादा जान यानी हजरत मौला अली दी गोद भी इमाम ज़ैनुल आबिदीन नु नसीब हुई। और हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन दा नाम अली औसत है, अली बिन हुसैन दे नाम तो कुतुब दे अंदर, और ज़ैनुल आबिदीन आप दा लकब है। लकब क्यों है? क्योंकि इहदा माना है इबादत गुजारा दी वी जीनत। आप इतने इबादत गुजार सन, शब जिंदादार सन कि आप दे बारे मिलता है 1000 रकत नवाफिल आप रोजाना 24 घंटे दे अंदर फराइज तो फर्जा तो इलावा 1000 रकत नवाफिल रोजाना अल्लाह दी इबादत करते सन। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन सरकार दी शख्सियत और शान है वे कि आप अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो मकाम और मर्तबा अता फरमाया, इल्म दे भी
बहरे बेकरा ने ऐसा समुंदर ने जिदा किनारा कोई नहीं, क्योंकि सोचो ना जिन्हानू गोद मौला अली पाक दी नसीब हुई है और 10 साल दी रफाकत हजरत इमाम हसन मुज्तबा दी नसीब हुई है और फिर बाद 11 साल हजरत इमाम हुसैन पाक दे कोलो दरस लेंदे रहने, तो आप दी उम्र मुबारक करबला दे मैदान च 22 या 23 साल दी सी। उस वेले तक आप मोतबर आलिम दीन बन चुके सन, कुरान दे हाफिज सन, इबादत गुजार सन, लेकिन करबला दे अंदर मिलदा है कि आप नु बुखार सी और आप बीमारी दी हालत दे अंदर सन। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन दी शादी भी करबला तो पहले हो चुकी सी, आपने घर हजरत इमाम मोहम्मद अल बाकिर दी विलादत हो चुकी सी। करबला दे मैदान दे अंदर इमाम जैनुल आबिदीन और आप दे बेटे हजरत इमाम मोहम्मद अल बाकिर अब छोटे सन, ए दोनों करबला दे मैदान च मौजूद सन। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन आप अबू मोहम्मद दे नाम तो भी आप दी कुनियत है, क्योंकि बेटे दा नाम मोहम्मद अल बाकिर है तो अबू मोहम्मद भी आपनु कहा जांदा है। आपने 57 साल उम्र मुबारक पाई है, 38 हिजरी दे अंदर आप दा विलादत हुई और 94 या 95 दे जाके आप दा निशाल होया। आपने अपने तो बाद 10 बेटे छोड़े, 10 बेटे और करबला दे मैदान तो बाद आपने 4 शादियां की थी। बाज लोगों ने ना कुछ चीजों नु ज्यादा रंग देने वास्ते बनाया हुंदा है कि आप करबला तो बाद हमेशा रात ही रोंदे रहने, तो आपने कदी कोई मुस्कुराई नहीं या आपने कदी किसी चीज अल वेखिया ही नहीं। तो पहली तो बात है कि अगर एक बंदा हर वक्त ही रोंदा रवे तो बंदे सारे आने सबर कर। मेरी वालिदा दा विसाल होया तो जनाजे ते गम दी कैफियत रो रहा सा, हालांकि मुंह गल नहीं तो बंदे आंदे सबर करो। एदा मतलब की है, बंदा हर वक्त रोंदा रवे तो एदा मतलब है कि सबर दी कमी दी वजह तो, जदों सबर आंदा तो मुड़ बंदा आहुजारी नहीं करदा। तो अगर आप दे बारे ये मनसूख कर दिता जाए कि आप हर वक्त रोंदे ही रहंदे हैं तो ये तो सबर दे खिलाफ है। भाई जे हर वक्त ही रोंदे रहने ते मुड़ सबर और शै की है, मतलब जे चुप भी नहीं कीती ते मुड़ सबर किनू सद्दे ने, जे रोना ही है ते मुड़ हर बंदा ही रोंदा है। जेड़ा जितना रोगा उन्होंने आंदे भाई सबर कर, कोई हाल दुआई करे ते आंदे सबर कर। तो आपने वाकया करबला वेख्या है, लेकिन बतकाजा बशरियत आप ते वो एक कैफियत वारद हो जाती सी, लेकिन आपने अपने मामूलात जिंदगी नु फिर कंटिन्यू कीता। बाद शादियां कीतियां ने, आपने घर बैठे हुए ने, ये बात भी सच है कि बनू उमैया दे मजालिम दा भी आप शिकार रहे ने। अब्दुल मलिक बिन मरवान, मरवान बिन हकम दा जेड़ा बेटा सी वो बादशाह बनया ते उसने फिर आप दे उत्ते आप नु कैद भी करवाया और जहर दे नाल ही आप दी शहादत भी हुई। ये चीजां मौजूद ने, लेकिन हजरत इमाम जैनुल आबिदीन दी शख्सियत करबला तो बाद आपने सैयदुस साबिरीन दा भी लकब पाया है, इंज दा सबर कीता है कि साबिरां दी भी आप जीनत बन गए, इबादत भी इन्नी कीती है। तो हजरत इमाम जैनुल आबिदीन आपकी सखावत भी बेशुमार है और आप दा हक दे उत्ते डटना भी बड़ी आला मिसाल है। इसनु मैं थोड़ा जा इख्तिताम ते बयान करा का कि यजीद और ओदियां फौजां ने कितना दबाव डालिया कि तुसी साडी हिमायत करो, आपने हिमायत नहीं कीती। हत्ता के मुख्तार बिन उबैद सकफी एक बंदा जिसका मैं थोड़ा जा अगे तारुफ कराया कि वह सियासी बंदा सी, वह हुकूमत का लालच रखता सी, जो उस वेख्या ना भी हुण हुकूमत मैनू लब्भे उस एक अपना स्लोगन और नारा बनाया, उस लोगन आखिया मैं करबला वालियां दा बदला लैणा। आप ही बंदा दो नंबर आ, वो सिर्फ सियासी तौर पे नारा मारिया कि मैं इन्हां दा बदला लेना है और बदला लैण वास्ते उसने हुक्मरानी
फिर उन्हें मिल गई लोगों की हिमायत मिली। इमाम जैनुल आबिदीन तो उस इजाजत तलब की, आपने इजाजत ना दी। फिर उसने हजरत इमाम जैनुल आबिदीन के एक चचा सन, उन्होंने नाम से मुहम्मद बिन अनफिया, मौला अली के बेटे, उन्होंने इजाजत लेके उसने फिर उबैदिल्ला बिन ज़ियाद ते यज़ीदियां नूं पकड़ पकड़ के इबरतनाक सजावां दित्तियां। लेकिन उहदा मकसद की सी, मैं लोगों की हिमायत हासिल करा और खुद हुक्मरान बन जावां। यही गल अगे मैं दसी है, जेड़े लोग अकीदा इमामत रखने वाले ने वो आंदे ने इमामा तो मने कोई हुक्मरान नहीं बन सकता। लेकिन मुख्तार बिन उबैद नूं वो भी आंदे ने ठीक है, हालांकि वह हुक्मरान बनिया इमाम ज़ैनुल आबिदीन की मौजूदगी विच। मतलब अपना एक कानून बनाया जिथे दिल करता है बदल ले। तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शख्सियत इतनी उच्ची शख्सियत है कि इबादत गुजारा की भी जीनत ने, इबादत इतनी कर दिन कि आप दे बारे कुतुब दे अंदर आप दी सीरत दे विच लिखे है कि जदो वुजू फरमा दें ते चेहरे दा रंग जर्द हो जाता है। पूछा जाता है हजरत की मामला होया है, फरमाया मैनू ए दिल च ख्याल आया कि मैं बारगाह केड़ी दे विच हाजिर होना, अल्लाह दे हुजूर पेश होना है, तो इस डर और खौफ दी वजह तू मेरे चेहरे दा रंग बदल गया। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन सरकार दी सखावत इस दर्जे दी सखावत है कि एक दफा आप दे सामने एक बंदा आया, आप नाल बुग़्ज़ रखण वाला है, और उसने आप गालम गलोच कीता, आप दे बारे बदतमीजी कीती। आप सरकार फरमांदे ने इत्थे बहो, मैं तेरे वास्ते कोई चीज भेजना, तो आपने उन्हें ढेर सारा सरमाया दे दिता, खाण नूं चीजां दित्तियां। वो अर्ज करता है ये की वजह है, फरमाया वजह ये वे कि मैं महसूस कीता है कि तू भुखा है, तेरी भुख दी वजह तो तू सानू गाली दे रहे हैं, लिहाजा इस वास्ते जो तेरा वसब सी वो तू कीता है, जो मेनू शान मेरी शान सी मेरे लायक सी मैं कीता है, जदों उसने ये लिया ना ते आप तू माजरत और माफी मंगदे हो, याद है तुसी वाकई आले रसूल हो। जो असा पहले सुनिया सी कि मक्के वाले करते सी और हुजूर दा की तरीकाकार सी, तुसा भी ओही कीता है। आप सरकार एक दफा एक जगह ते कयाम पजीर ने बाहर जंगल दे विच खेमा लगा, आप उहदे विच तशरीफ फरमा सन, ते एक बंदा आ गया दौड़दा दौड़दा, उहदे पिछे मुख्तार दीआं फौजां लगियां आईआं। हाले बैत ते दुश्मना चू कर बला दे कातलीन चू आ, घबरा के अंदर वड़िया, घबराया इन्ना सी सहन ना सकिया, आधा पानी आप हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने खुद पानी पिलाया, आधा कोई खाण नूं चीज आपने खजूरां पेश कीतियां और नाल दुध दा प्याला दित्ता, जदों पीता होश आई ते आधा मैं जावां, आपने फरमाया जा, आंदा लगदा तुसी मैनूं सियाणिया ने, इमाम पाक ने फरमाया भी तेनू बला कौन नहीं सियाण दा, मैं कर बला च मौजूद सी, मैं सारा कुछ वेख्या, ए ना समझ मैं तेनू सियाणिया नहीं, बस कायनात नू ए दसदा पिया कि जेड़ा द्वाड़ा ज़रफ सी, जो द्वाड़ियां आता सी ओ तुसा कीतियां, जो साड़ी शान है और साड़ा तरीका है असा ओ करके वखा दिते, तुसा बेगुनाहां दा पानी बंद कीता, पर असा ने तुहानू गुनाहगार होण दे बावजूद दस्या है कि कोई पनाह लैण आ जाए तो उहदे नाल की कीता जाए। आप दी शख्सियत इतनी बड़ी शख्सियत सी कि आपने सबर दे नाल जुलम नू मात दे दित्ती। ताई ते किसे शायर ने आप दा तारफ करवांदिया होया कहया है कि जुलम का सर काट लेना सबर की तलवार से ये सबक सीखा है मैंने, आबदे बीमार से ये सबक सीखा है मैंने, आबदे बीमार से। आप इतने इबादत गुजार और अल्लाह की रजा से राजी सन
क्या पूना अब्दुल मलिक बिन मरवान ने एक दफा कैद करवाया है आप दे हथां छत कड़ियां ने पैरां च बेड़ियां तो कोल एक मुहद्दिस आदे ने मैं मुलाकात और ज़ियारत नु गया देख के मेरी अखां च आंसू आए तो आपने फरमाया रो नहीं ये बस जो दे फैसले ने असी ओदे ते राजी बारे जावा वरना आपने अल्लाह दे नाम नु पुकारया ते बेड़ियां और हथ कड़ियां टूट गईं फरमाया इना समझ ये एक साडे असी अल्लाह दी रज़ा ते राजी हां जिवें ओ चांदा है असी ओही करदे होने लिहाजा परेशान ना हो मेरे सबर दे अंदर खलल ना डाल तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन दे खिलाफ जमाने दे हुक्मरान ने और डर की है उन्हां नूं वी साडी हुकूमत ना चली जाए तो जेड़ी दुनिया दी तलब है यजीदियत है एक दफा आप गए मस्जिद हरम शरीफ दे अंदर मस्जिदुल हराम दे अंदर खाना काबा दे अंदर अब्दुल मलिक बिन मरवान उत्थे मौजूद है बाज ने लिखा वलीद बिन अब्दुल मलिक सी ते ओ मौजूद है खाने काबे दे अंदर ते उंदा दिल कीता मैं हजरे असवद नु जंती पत्थर नु बोसा देवां पर लोग ओनु नेड़े ही ना आउंदे अल्लाह दे घर सारे बराबर ने ना ओ अगा होवे पर बादशाह आ भी ते लोगां नु की लगे लोग मोटे मारन दे साइड ते पीछे कुर्सी डा के बह गया चलो रश घटदा है ते मैं भी जाना इन्ने हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन मस्जिद उल हराम दे अंदर तशरीफ लिया है जदो तशरीफ लिया है ना लोगों ने देखिया ते लोग दो रो कतारां दे अंदर खड़े हो ऐदे ऐदे मुंह करके खड़े हो गए आप गुजरदे होंदे ने लोग आप दे बोसे लेंदे होंदे ने आपने हजरे असवद दा इस्तेलाम कीता चुमया वापस गए तो हुण ओ जिहड़ा बादशाह उन्हें शर्म बड़ी आई मैं बादशाह हो के धक्के जल्ले ने लोगा मेनू नेड़े नहीं आउण दिंदा इन्हां नूं वेख के ते अपनी शर्मिंदगी नूं छुपाण वास्ते बोलिया ते कहिंदा मन हाजा ओदे कोल फरजदक नामी एक शायर सी ओ मौजूद है और एमए अरेबिक दी अंदर भी ये चीज ओदे निसाब दे अंदर भी शामिल है फरजदक दा पूरा कसीदा है तो लिखदा है के वो फरजदक कोल सी जदों उस आख्या ना मन आजा अपने आप नु छुपाण वास्ते शर्मिंदगी ए कौन है तो फरजदक हाथ उंदे कोल तनखा लेंदा पर ओदे अंदर गैरत ए ईमानी दी रग फड़की उसने शेर लिखे पूरा कसीदा लिखया कहन लगा हाजल लजी तारिफुल बतहा व तअतुहु तू कौन है जेड़ा आंदा ए कौन है तेरा मन कहना नकरा कहना इनू इंदी शान नु घटांदा नहीं हाजल लजी तारिफुल बतहा व तअतुहु ए ते ओ हस्ती ने जिनु काबातुल्ला भी जानदा है काबातुल्ला दा हरम भी जानदा है इत्थे जेड़े संग्रेजे और रोड़ियां पईयां ने ए भी इन्हां नु जानदियां ने इन्हां दा नाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन है जदों आपने उसने एक कम चंगा कीता अब्दुल मलिक ने बादशाह नु कोड़ के बड़ी आई उस उनु कैद करवा दिया इमाम ज़ैनुल आबिदीन सरकार नु पता लगा ते आपने ना ओ दे अल तोहफा भेजिया बहुत ज्यादा माल बंदा गया देन वास्ते ते फरजदक कहंदा है सारी जिंदगी मैं कसीदे पढ़े ने पैसे कमाण वास्ते इमाम साहब नु अर्ज करो ये वापस ले लो मैं ते ए काम जेड़ा कीता है ना ए दोडे नाना जान दी शफात लेन वास्ते कीता ओ कासिद लेके वापस गया इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया के जाओ उनु ए दे के आओ और उनु ए दसो के जेड़ा आले मोहम्मद दे देन कदी वापस नहीं लेंदे ते दूजी रह गई गल तेरी शफात दी फरमाया परेशान ना हो इस साड़ी मदा और साड़ी खिदमतगारी जड़ी है एदी अल्लाह ने अजमत ही ये रखी है जेड़ा बंदा ए करदा है अल्लाह ओदी दुनिया भी आसान कर देंदा है ओदी आखरत भी अच्छी कर देंदा है हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन आप दी शख्सियत आप बहुत अच्छे शायर भी सन आप बहुत अच्छे शायर भी सन और आप दे अशआर मिलदे ने आप दी पूरी एक नज़म हुजूर अलैहि सलातो व सलाम दी ना हुजूर अलैहि सलातो व सलाम अल इस्तिगासा वो भी कुतुब दे अंदर मौजूद है असी पहुंचे सा पिछले जुमा तक कि जदों करबला तो बाद एक काफिला चलदा चलदा दमिश्क दे बाजारां दे अंदर आया
तो हजरत इमाम जैनुल आबिदीन परदादार खवातीन दे नाल मौजूद सन बतौरे सरबराह और कैदी हालत सन असीरे करबला ने आप और दिमश्क दे बाजार च एक करामत इमाम पाक दी इमाम हुसैन पाक दी मशहूर है और साबित हुई हजरत अमर बिन मिनहाल इदे रावी ने वो कहते हैं दिमश्क दे बाजारा च जो काफिला गुजरदा पिया सी नेजे दे उत्ते सर सी ते एक बंदा दूजी मंजिल से दूजी मंजिल ते कुरान पाक दी सूरह काफ दी तिलावत पिया करदा सी इन्ना अस्हाबल कहफ वर रकीम कानु मिन आयातिना अजबा के अल्लाह ने वो जड़ा साबे काफ दा वाकया बयान कीता के इन्ना चिर सुते रहे उठे ते सही सलामत उन्हें लगा के जाटे कु सुते हैं अगे फरमाया कि साडियां निशानियां विचों बड़ी अजीब निशानी है जो आयत तिलावत पे करता है इमाम पाक दा सरे अनवर नेजे ते इमाम पाक ने फरमाया अजब मिन ज़ालिका कतली व हमली ऐ कुरान पढ़ने वाले असहाबे काफ दा वाक्य पढ़ने वाले बेशक वो भी अजीब है लेकिन अजब मिन ज़ालिका कतली व हमली उस वाक्य तो भी ज्यादा अजीब चीज मेरा शहीद होना है और मेरे सर नु नेजे ते बुलंद करना है और एदा मुड़ कलाम करना है आले मुहम्मद दे अफराद दे कट्टे हुए सरा नू ट्रेवां दे अंदर सजा के उसके सामने पेश कीता गया और जेडी पर्दादार खवातीन ने और जेडी अफराद ने उन्होंने बतौरे कैदी सामने पेश किया गया तो यजीद ने अपने बुग्ज़ दा इजहार इस तरह किया उसके कोल छड़ी सी उसने इमाम अली मकाम दे लबा मुबारक दे उत्ते उलाई और कहन लगा कि मैं बदर दे मक्तूलीन दा बदला ले लिया बदर च काफिर मरे सन हो सकया मैं बदला ले आज हुंदे ते बड़े राजी हुंदे उसने कुछ इस तरह दिया गल्ला की दिया कि तुसी एना नु क्यों नहीं शहीद कीता इतने दे यजीद दे दरबार च इतलावा पहुंचनिया में शुरू होइया कि फलां जगह ते तेरे खिलाफ बगावत होण लगी है मैं पीछे बयान कर चुका इमादुद्दौला मूसल शहर दे अंदर भी तेरे खिलाफ बगावत होण लगती है फलां इलाके खबर गई है लोग उत्थे भी परेशान ने तो अल्लाह ताला हिदायत देवे अपनी मोहब्बत देवे वरना जिन्हें दुनिया की लालच और हुकूमत की लालच हो जाए फिर वह बंदा अंधा भी हो जाता है उन्हें जो ये पता लगना शुरू होया कि इत्थे बगावत होना शुरू हो रही है तो उसने मुड़ भी आले नबी नाल कुछ ज्यादा नरमी ना की थी और मजाक जो बनाना शुरू किया तो मशहूर तरीन रिवायत है कि हजरत सैयदा जैनब पाक आपने उत्थे दिमश्क दे अंदर यजीद दे दरबार च खुतबा दिता हजरत सैयदा जैनब की भी एक करामत है कि आपने खुतबा दिता और आवाज इंज महसूस होती थी जिवें हैदरे करार हजरत मौला अली पाक खुतबा दे रहे आपने खुतबा की दिता आपने फरमाया यजीदियो तुसी जो गड़िया है वो हुण तुसी कटना है जो जुलम कीता जे जुलम दी सजा दुनिया ते भी है आखिरत दे अंदर भी है आपने उन्होंने सारा उन्होंने जो बुरे काम सी वो भी याद दिलाए और जिस तरह आले मुहम्मद के अफराद ने कुर्बानियां दित्तियां सी वो भी सुनाईयां कि ए वेखो ए मामला जे फिर हजरत इमाम जैनुल आबिदीन भी बोले आपने फरमाया याद रखो ता हश्र जमाना तुझे गद्दार कहेगा जो साहिब दिल है उन्हें अबरार कहेगा यजीद तू ए कम कीता है इम्तिहान साडा सख्त सी लेकिन अल्लाह दी रजा वास्ते साडा इम्तिहान हो गया है असा दिमश्क तक आना ये भी हो गया है लेकिन हुण कयामत तक तू इस जुर्म तू अपने आप नु बरी नहीं कर सकता आपने भी खुतबा दिता जदों आपने भी फरमाया तो यजीद नु घोर गुस्सा आया उसने आले मुहम्मद दी खवातीन नु
और इमाम जैनुल आबिदीन नू अलग अलग कमरियां दे अंदर रात नू कैद कर दिता, कैद कर दिता। और एक रिवायत खामखा गलत मशहूर है कि सैयदा सुकैना हजरत इमाम हुसैन दी लखते जिगर साढ़े को सकीना सदन वैसे अरबी दे अंदर सुकैना है तो आप दी जेल दे अंदर शहादत हुई, ये गलत बात है। ऐसा नहीं होया बल्कि आपने बाद च भी उम्र गुजारी और बाद च आप दा निकाह होया, फिर आप बेवा हुईया फिर निकाह होया, तो आप दे बारे बहुत से शोरा ने आप तो अपने अशार दी तसहीह करवाई है। हजरत सुकैना बाद च भी मौजूद रहीया, तो लिहाजा कुछ लोग खामखा एक रंग बनाने वास्ते आप दी उत्ते शहादत करवांदे ने कैद खाने च, ऐसा कोई नहीं, ये बातिल और गलत रिवायत है। अच्छा उस रात नूं हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने एक कसीदा लिखिया नबी पाक सरकार दी बारगाह च। आप जदों अलग कैद होए फिर पर्दादार ख़वातीन अलग ने तो आप नूं बहुत गम लगा, तहज्जुद दा वेला है तो आपने मुंह मदीना शरीफ अल कीता तो बादे सबा जिहड़ी सवेरे सवेरे ठंडी हवा चलदी है ओहदे हाथ नबी पाक सरकार नूं एक पैगाम भेजे। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन दा मशहूर ज़माना कसीदा है, आपने दिमश्क दे अंदर लिखिया इन्निल दिया रीह सबा यौम मिला अर्दिल हरम बल्लिग सलामी रौदतन मेरा सलाम देवे। अगली गल जी दर्द सी आप कहते ने अखबादुना मजरूहतुम मिल सैफी हिजरिल मुस्तफा तूबा लि अहलि बलदतिन फीहा नबीउल मुहतशम। आप फरमा देने मेरा सलाम देवी ते नाल पैगाम देवी आका तुहाडे हिजर दी तलवार दे नाल साडे जिगर जख्मी हो गए ने, साडे दिल दे टुकड़े हो गए ने। खुश नसीब ने जेड़े नबी पाक दे ज़ेरे साया ने आपने एक लंबा कसीदा लिखिया और आखिर ते हुजूर पाक इस्तिगासा पेश कीता, इस्तिगासा पेश कीता या रहमतल्लिल आलमी अदरिक लि ज़ैनुल आबिदीन महबूस ऐद ज़ालिमी बाजारों कैद कैद खाने और फिर सो गए तो ख्वाब च नबी पाक दी ज़ियारत हुई ते फरमाया ज़ैनुल आबिदीन परेशान ना हो, बस दुआंडी जड़ी ऐ मशक्कत करबला तो इत्थे तक सी ये भी खत्म होण वाली। तो फिर इतलावा सुबह उठदियां तक होर आ गईयां यज़ीद लई ना कि ऐ बगावतां इत्थे उत्थे हो रहियां ने ते तुसीं अपनी हुकूमत दा सोचो। तो ए भी यज़ीदियत ही हुंदी है मुनाफ़िक। उसने पासा पलटिया, उस आखिया वैसे मैं हुक्म तो नहीं दिता तुहानू, ए ते इब्ने मरजाना उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद नूं आखिया, उस आपे ही कीता, मैं ते नहीं आखिया भी इन्हां नूं शहीद करो, मैं ते इन्हां नूं नहीं आखिया। तो बरादराने इस्लाम उसने चाल चली ते सैयदा ज़ैनब पाक ते इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया हुण इंज नहीं हो सकदा, जो तू कीता है कयामत तक निशान बन गया है। उसने सियासत बचाण वास्ते, हुकूमत बचाण वास्ते उसने अपने घर वालियां नूं दीगर खवातीन नूं बुला के आखिया इत्थे रोवो, इत्थे मैनूं ते पहले समझ ही नहीं लगी केस कीता की है, मैं ते हुक्म ही नहीं दित्ता, लिहाजा इन्हां दे नाल बीबियां दे नाल गुजारे तजियत करो रोवो।
जो उसने ये चाल चली तो सैयदा ज़ैनब पाक ने फरमाया रोना तुसा कयामत तक के कयामत तो बाद भी रोना जे हुण साडे नाल ये मामला ना करो जो तुसा कीता है वो सारी दुनिया जानेगी। बहरल उसने कल्टी लई पासा बदल के आदा मैं तुहाडी की खिदमत कर सकना उन्हें कहा सानू किसी खिदमत की नहीं लोड़। जदों ज्यादा इसरार किया ना तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाया जे कुछ खिदमत करना चाहना है ना असी लैण आले तो नहीं पर देण आले आ मैनू फिर अज दिमश्क दी जामे मस्जिद दे अंदर जुमे दा खुतबा देण दे। आपने फरमाया जे तू चाहना है वाकई सीरियस है फिर मैनू खुतबा देण दे। आदा ठीक है जी अज दा खुतबा तुसी दे लिया जे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन वास्ते जुब्बा पेश कीता गया बड़ा खूबसूरत इमामा कहो जी तुसी अज खुतबा देना है दिमश्क दी जामे मस्जिद अंदर। आपने फरमाया नहीं मैं जेड़े कपड़े पाए ने मैं इन्हां विच ही खुतबा देना है। उसे कहती इन्हां ते खून लगा है फरमाया शहीदां दा खून है जे इस खून दी तैनूं एड्डी परवाह हुंदी ते तुसी इंज करदे हो क्यों। फरमा मैं करबला तो लेके दिमश्क तक एक नमाज भी नहीं छड्डी रोजाना अपने नफल भी पढ़े ने ते इससे च पढ़े ने मेरा जुमे दा खुतबा भी इन्हां च हो जाएगा। तो उस वेले यजीदियत दीयां चूड़ां हिलण लग पईयां वे की बनेगा। तो बरादराने इस्लाम आप मस्जिद वल तशरीफ ले गए ते जांदियां नूं यजीद दा दरबारी खतीब खुतबे पिया देवे ते यजीद दी शान पिया बयान करे। अली दा लाल जदों मस्जिद च गया ना आपने फरमाया बह जा बेसल खतीब कितना बुरा तू खुतबा दे रहे हैं अंत मर्दूद मलऊन व मबूद। फरमाया साडा बूज रख के मिंबर दे उत्ते खुतबे पिया देना है ए कित्थों दा जुमा है। जुमा ते नबी पाक ने मेरे चाचा जान ते मेरे ताया जान और मेरे अब्बा जान नू अपनी गोद च बिठा के मस्जिद नबवी विच खुतबा दे के दसया खुतबा देना हुंदा ही है जिदे दिल दे विच जिदे सीने दे विच हसन हुसैन दा सच्चा प्यार होएगा। फरमाया बह जा आप खुद चढ़े मिंबर ते कि आपने खुतबा दिता कुर्बान जावा। बाद लोगों ने आखे ना गार छुपे हुए ने ते जदों हालात साजगार होए आले मोहम्मद कुर्बान जावा ऐसे हालात के दिमश्क के हुण उन कैद तो निकले ने लेकिन आपने जेड़ा खुतबा दिता जांदियां फरमाया जेड़ा यजीद ए ए बंदा नहीं सही ए सच्चा नहीं कीता इसने साडे नाल इंज करवाया है। और फिर आप दा वो लिबास फिर आप दा चेहरा आप दा सोजो गुदाज और फिर करबला दा आपने जदों कुछ बयान कीता है ते लोग धाड़ा मार मार के रोण लग पए। हजराते गिरामी कदर आपने जो बयान कीता एक शायर ने उसनु लफ्ज दिते ने कि आपने जो अरबी दे अंदर बयान कीता उदा खुलासा ए बनदा है कि आपने बयान कीता होएगा सुनने वाले ओ वीर किसे दा करे जे ज़बा कोई वेख्यो दी हमशीर ते पता लगदा बदले पानी दे प्यो दे विच हथां वजन पुत्र नूं तीर ते पता लगदा फुफी सामने वीर दे पुत्रां दे पैरी पैण जंजीर ते पता लगदा चढ़के नेज़े ते पड़े कुरान वीरन बैन करे तफसीर ते पता लगदा असर जुल्म ते जुल्म हजार होवे सबर रवे अखीर ते पता लगदा। जदों आपने करबला दा कुछ मंजर बयान कीता फिर उस तो बाद सफर दी तकलीफात नु बयान कीता है मस्जिद एक दिमश्क दे अंदर लोगां दी चीखो पुकार शुरू हो गई करीब सी कि उत्थे यजीद दे खिलाफ बगावत हो जांदी। यजीद ने मुअज्जिन नु इशारा कीता अज्जिन या मुअज्जिन ए मुअज्जिन अजान पढ़ना शुरू कर दे। उसने अजान पढ़नी शुरू कीती है जिहड़ी के अजान
अजान पढ़ता जा रहा है। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन मिंबर ते जलवा फरोज ने अल्लाह करीम दा नाम सुने अल्लाह अकबर ते आप बोले ला शैया अकबर मिन हो, अल्लाह तू वड्डी कोई शै नहीं ओही सब तू वड्डा है। दूजा जुमला बोलिया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, आपने भी नाले ही बोलिया ते खामोश हो गए ने। जदों मुअज्जिन ने पढ़िया अशहदु अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदर रसूलुल्लाह, जदों मुअज्जिन ने पढ़िया आपने भी दोहराया ते मुअज्जिन नु जिहड़ा के तकबीर पे पढ़दा है कंधे ते हाथ रख के आपने मिंबर ते फरमाया या यजीदो अन्ना मुहम्मदन लिया जा रहा है मुहम्मद अरबी तेरे नाना ने या मेरे नाना ने। आपने फरमाया मेरे नाना ने, तू कदी भी इस तू बच नहीं सकता जो तू जुर्म कीता है। फरमाया साडा ए तल्लुक है नबी पाक सरकार नाल, ते तू कौन ने इस तरह दीन दी हद्दां नु पामाल करने वाला। तो हजरत गिरामी कदर फौरी फिर लोग उठे, नमाज हो गई, इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाया सी जाना है वापस मदीना पाक। तुसे कह जी की हुक्म है? सैयदा पाक फरमांदी ने आखो हजरत नुमान बिन बशीर जेड़े पहले कूफा दे गवर्नर सन इमाम मुस्लिम दे वक्त च, उन्हां नु साडे नाल भेजो और असां पहले करबला जाना है फिर इत्थों हट के मदीना पाक जाना है। हजरत गिरामी कदर यजीद अपने जुर्म नु छुपाने वास्ते फिर नाल नाले अदा जी मैं दोनों अल विदा करना। उसने कुछ चीजा नाल भेजिया, कुछ औरतां नु नाल भेजिया कि काफले वालियां दी खिदमत करनी है। दुनिया दियां चीखा निकल गईयां जदों हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन आप निकले दमिश्क तों, उन्हें आख्या जी आप नु विदया करने आ। जदों आप दमिश्क तों निकलन लगे ते रस्ते दे अंदर देखिया इक छेड़े दा वक्त चाश दा वक्त, एक कसाई ना बकरे ज़िबा करन लगा है ते उसने पहले उन्हें पानी पिलाया है फिर छुरी तेज पिया करता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रुके ते अखां च आंसू, अखां च आंसू ते आपने बुलाया है कसाई जरा मेरी बात सुनना। कसाब आ गया है बात सुनने वास्ते, आपने फरमाया ए बकरे नु पानी क्यों पिलाया ई? जने दी मैं ज़िबा करन लगा वा ते मैं सोचया नबी पाक दा हुक्म है कि तुसी जिस जानवर नु ज़िबा करना है ओदे ते रहमत करो नरमी करो, मैनू पानी पिला लिया है। फरमाया छुरी क्यों पिया ज़िबा करन तेज करना है? कहंदा जी छुरी इस वास्ते तेज पिया करना तुहाडे नाना जान ने फरमाया है जदों जानवर नु ज़िबा करन लगो ते तेज धार आले दे नाल ताकि ओनू तकलीफ कम होवे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन दी हिचकी बन गई ते आपने फरमाया यज़ीदियो ऐ यज़ीद दे हामियो इसने जानवर ज़िबा कीता ते पानी पिलाया है, इसने जानवर ज़िबा करना है ते छुरी तेज कीती है। फरमाया करबला दा मंजर कितना दर्दनाक सी, साडे खानदान नु ज़िबा कीता गया ते ना पानी पेश कीता गया, खुश्क गले सन ते ना ही साडे खानदान वास्ते शिमर दा खंजर तेज कीता गया। फरमाया खुद्दे खंजरां दे नाल साडे प्यारियां दे गले कट्टे गए ने, लेकिन याद रखो वसा यालम अल्लज़ीन ज़लमो अय्या मुनकलबी यनकलिबु। कुर्बान जावां आले मुहम्मद तू जवाब भी दें दें ते कुरान या हदीस पढ़ के दें दें। कुरान दी आयत पढ़ी कि अन करीब जान लवोगे कि जालिमां दे उत्ते जुल्म किवें पलटा खांदा है। फिर उत्थों एक काफला टुरिया वापस करबला आया, औंदिया तक तदफीन हो चुकी सी अक्सर लाशियां दी, उत्थे फिर जो गम दी कैफियत होंदी है। फिर उत्थों हट के जदों एक काफला मदीना पाक पहुंचया
अल्लाह अकबर मदीना पाक जदों एक काफिला पहुंचया ते इंज लगदा है जिवें नबी पाक सरकार दे विशाल ते मदीना पाक दे अंदर हजरत इमाम हुसैन पाक दे शहादत दी खबर ते मदीना पाक दे अंदर जो कोहराम मचया सी ना हर पासे आले मोहम्मद दे उन अफराद वास्ते आंसू बहाए जा रहे हैं और सब तो दर्दनाक मंजर ए सी के हुजूर अलैहि सलातो सलाम दी जौजा हजरत उम्मे सलमा आप बुढ़ापे दी उम्र च लाठी टेक दियां करीब आईयां और आंदे आपने एक जुमला बोलिया जिस तो रोण वालियां दी आहुजारी और बढ़ गई। लोगों ने रस्ता दिता कि उम्मुल मोमिनीन तशरीफ ले आ रही ने ते जो अपने प्यारियां नूं वेखिए ते इक गम दी कैफियत आउंदी ए आप लाठी टेक दियां आ रही ने अगे परदे दे अंदर सैयदा ज़ैनब पाक वी ने ते जदों आपने वेखिया सैयदा ज़ैनब पाक नूं ते हज़रत उम्मे सलमा ने सवाल कीता ए कि ऐ ज़ैनब दस मेरा हुसैन किथे मेरा अब्बास ते कासिम किथे वे मेरे सोने नबी पाक दा हम शकल अली अकबर किथे वे ओनो मुहम्मद किथे ने दोवे मां बेटी नानी नवासी आपस च गले मिल गईयां ने हिचकियां बन गईयां हत्ता के मदीना पाक दे अंदर जिन जिन भी पैरोंदे ने जिन भी पैंदे ने अनाई हुसैनन अबला कानल हुसैन जबला किताबां च जुमले लिखे होए ने के जिन भी रोंदे ने ते आंदे ने साडा रोणा करबला वाले हुसैन वास्ते वे ओ हुसैन कानल हुसैन जबला लोगो ओ हुसैन आम नहीं बल्कि ओते सबर दा पहाड़ बने हुए सन नमाज को सोना वक्त गुजार दिता हजरत इमाम ज़ैनुलाबिदीन इस दे अंदर एक मेन किरदार सन तो आप दी शख्सियत दे बारे में मैं कुछ बयान किया अगले जुमे इंशाल्लाह हजरत इमाम मुहम्मद अल बाकिर दे बारे बयान करांगे और इस तो बाद वाली तारीख की इस तो बाद फिर की होया उस दे बारे अर्ज करांगा। मेरी दुआ है अल्लाह पाक मेनू दानू सिरात मुस्तकीम दा राही बनाए। वाखिर दावा ना।